हेलो फ्रेंड्स, ये है आपका एलोसेट कोल्ड सिरप जो कि 60 ml में आता है बच्चों को देने के लिए, जो कि माइक्रोलैब्स लिमिटेड का है। और इसकी बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स हैं। बच्चों को सर्दी, जुकाम, खांसी, नाक बहना, एलर्जी, गले में नाक में एलर्जी, बहुत अच्छे रिजल्ट्स हैं। लेकिन इसको विदाउट डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन के बिना, यानी डॉक्टर की एडवाइस के बिना बच्चों को ना दें। वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब एंड कमेंट जरूर करें। थैंक्स।